वेलकम दोस्तों। आज की वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है सर्दी जुकाम को ठीक करने वाली कुछ इम्पॉर्टेंट मेडिसिन कौन कौन सी होती है। इस मेडिसिन को आप किस प्रकार से उपयोग कर सकते हैं, सर्दी खांसी होती क्यों है, इसके काज मेनली क्या क्या होते हैं और इसके कौन कौन से सिम्टम्स अपीयर होते हैं, उन सब की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो इसमें सबसे पहले बात करेंगे कफ एंड कोल्ड यानी सर्दी जुकाम। तो सर्दी जुकाम क्या होता है, एक वायरल इन्फेक्शन के द्वारा होता है जो कि हमारे नोज और थ्रोट रीजन पे प्रॉब्लम काज करता है। ये ज़्यादातर हार्मलेस होता है, although it might not feel that way many types वायरस जो वायरस होते हैं उनके कई टाइप्स की वजह से ये कोल्ड की प्रॉब्लम हो सकती है। हेल्थी एडल्ट कैन एक्सपेक्ट टू हैव 2 or 3 कोल्ड each ईयर यानी जो हेल्थी पर्सन होते हैं, एडल्ट होते हैं, उनको लगभग साल भर में 1 से 2 बार या 2 से 3 बार ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। वहीं अगर हम बच्चों की बात करें तो बच्चों में ये सर्दी खांसी जुकाम बहुत जल्दी हो जाते हैं। अगर हम बात करें इनके सिम्टम्स क्या क्या अपीयर होते हैं तो इसमें क्या जो मेनली सिम्टम्स अपीयर होते हैं उसमें हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है यानी सर का दर्द करना, वीकनेस जैसी महसूस होना यानी किसी काम को करने में उसको काफ़ी ज़्यादा वीकनेस मालूम पड़ता है, फीवर का आना, कभी कभी फीवर इसमें काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, कफ की प्रॉब्लम होना, मसल आर्च यानी जो मसल होते हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा पेन होना, चेस्ट डिस्कम्फर्ट यानी जब वो सांस लेता है तो उसके चेस्ट में भी पेन होता है जिससे उसको खांसी की प्रॉब्लम जो है वो शुरू होने की वजह से ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो ये कुछ लक्षण अपीयर होते हैं। अगर हम बात करें इसके काज के तो इसमें मेनली जो काज होता है वो वायरस के द्वारा हो सकता है या किसी प्रकार की एलर्जी के द्वारा हो सकता है, या आप कहीं बाहर घूमने गए हो इंडोर या आउटडोर तो वहाँ पे तमाम सारे पोलन डस्ट हुआ या धूल के कण हुआ, या अदर कभी कभी क्या होता है मौसम चेंज की वजह से भी ये प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलती है। अगर बात करें इसमें डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार की मेडिसिन उपयोग की जाती है, क्योंकि ये वीडियो आपके जानकारी के पर्पज से बनाई जाती है, इस वीडियो को देखकर किसी भी मेडिसिन का उपयोग ना करें। तो इसमें जो मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा उपयोग की जाती है कफ एंड कोल्ड के ट्रीटमेंट में, उसमें ज़्यादातर मेडिसिन जो यूज की जाती है वो एंटी हिस्टामिन यानी एंटी एलर्जिक कैटेगरी की मेडिसिन उपयोग की जाती है, जिनमें सिटर्जिन हो सकता है या लीवोसिटर्जिन हो सकता है या लीवोसेट एम करके आता है जिसमें मोंटेलिवकास्ट लीवोसिटर्जिन डाइहाइड्रोक्लोराइड इसमें साल्ट पाया जाता है। तो इनमें से आप सीवियरिटी के आधार पे यानी अगर उसको काफ़ी दिन से प्रॉब्लम है तो वहाँ पे आप लीवोसेट एम दे सकते हैं, अगर हल्की फुल्की प्रॉब्लम है तो वहाँ पे सिटर्जिन या लीवोसिटर्जिन दे सकते हैं, यानी आपको इनमें से कोई एक मेडिसिन दिया जा सकता है। इस मेडिसिन को हमेशा रात में यूज किया जा सकता है क्योंकि ये रात में काफ़ी ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पर इस मेडिसिन को दिन में 2 बार भी दिया जा सकता है। अदर मेडिसिन की बात करें तो कुछ मेडिसिन ऐसी है जो कि काफ़ी ज़्यादा उपयोग की जाती है, जैसे कि फेस्कोफेनाडिन हुआ। फेस्कोफेनाडिन ये भी एक एंटी हिस्टामिनिक कैटेगरी की मेडिसिन है। इस मेडिसिन का उपयोग भी काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। अगर बात करें सिनारा टेबलेट आती है जिसमें फेनिलिपिरिन हाइड्रोक्लोराइड पैरासीटामोल क्रोफेनिमन मैलेट टेबलेट होती है, इसमें ये मेनली साल्ट पाए जाते हैं। अगर उस बंदे को सर्दी है, खांसी है या जुकाम की प्रॉब्लम है तो वहाँ सिनारा जो है वो टेबलेट यूज की जा सकती है। इसके कई पॉपुलर ब्रांड हैं जो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे। अगर अदर कुछ मेडिसिन की बात करें तो उसमें पर्सन को अगर ये प्रॉब्लम है तो वहाँ पे उसको एबिल भी दी जा सकती है। एबिल भी कफ एंड कोल्ड या खांसी सर्दी जुकाम या किसी एलर्जी के कारण ऐसी प्रॉब्लम हुई हो तो वहाँ पे एबिल जो है वो काफ़ी ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अगर ऐसे वीडियो और चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों।